अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम करने लगे हैं मोटरसाइकिल पे क्रॉस पटोलो ब्रिज। ये ब्रिज न्यू वेस्ट और सरी को मिलाता है और ये यहाँ का सबसे पहला ब्रिज है। तो ये जब का टाइम का ब्रिज है जब घोड़ा इससे क्रॉस करते हैं, घोड़ा गाड़ी से क्रॉस होता था। बहुत पुराना ब्रिज है। अब उसके साथ नया ब्रिज बनना शुरू हो गया, क्या पता वो भी आपको कैमरे में दिख जाए। तो हम वो क्रॉस करने लगे हैं आज मोटर बाइक पे। तो आ जाएँ पटोलो ब्रिज क्रॉस करते हैं। कुछ दिनों में इस ब्रिज को ये तोड़ देंगे और इधर नया ब्रिज कंप्लीट हो जाएगा। तो आज हम इसको मोटरसाइकिल पे क्रॉस करते हैं। धूप निकली है, बहुत अच्छा मौसम है। और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।